ध्यान दो। चलिए स्टार्ट गाइस। चलिए तो ऑलरेडी सभी आ चुके हैं, ध्यान देंगे क्लास में ना। तो हम लोग जो है इन द लास्ट क्लास हम लोग लोकल विंड्स के बारे में पढ़ रहे थे। और लोकल विंड्स में मैंने आपसे कहा था कि दो प्रकार की विंड्स होती हैं। जो गर्म होती है उनको मैं कहता हूं वार्म विंड्स, जी सर, उनको मैं बोलता हूं वार्म विंड्स। और जो ठंडी होती हैं दे आर कॉल्ड कोल्ड विंड्स, हाँ या ना। और मैंने आपसे कहा था कि आपको ज्यादा कुछ नहीं, आपको विंड का नेचर, ओके, आपको विंड का नेचर प्लस जो है लोकेशन जो है वो आपको ध्यान में रखनी है, आई एम राइट। चलिए तो ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं फिर। तो ध्यान देंगे। तो हम लोग कल वार्म विंड की बात कर रहे थे, और जैसे कि आप सभी जानते हैं, एक बार क्विक रिकॉल कर लो, ताकि अभी वहीं से कंटिन्यूएशन करना है, फिर हम आगे बढ़ रहे हैं, नई यूनिट स्टार्ट करेंगे आज। कोई नहीं पवने, क्या नाम है इसका, नाम क्या है, परवेश, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अभी यहाँ ध्यान दो। देखो यार, छुट्टी ज्यादा मत लीजिए, आप लोग नुकसान कर रहे हैं अपना, ठीक है। आयुषी अभी आप ये सब देखो, बहुत कुछ आपको समझ में आएगा। ये समझो कि आप अभी एटमॉस्फेयर चल रहा है पूरा ना, तो कई सारे कंसेप्ट अभी आयुषी आपके सामने आगे खुलेंगे, ठीक है ना, है ना। वो भी अंडरस्टैंड कि मैं क्या कह रहा हूँ आयुषी। तो आप यहाँ पे जो ध्यान दे पहले, चलिए ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दे, वार्म विंड की बात करते हैं हम लोग। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कहीं सारी बात हमने करी थी। अब जरा मेरे साथ आप लोग रिकॉल करेंगे फटाफट, फिर हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। चिनूक, हाँ या ना। चिनूक, चिनूक के बाद सेंटा आना, सेंटा आना के बाद जो है ब्लैक रोलर, हाँ या ना, ब्लैक रोलर, हाँ या ना, है ना। और ये तीनों की तीनों मैंने आपसे कही थी, कॉमन सी बात, कहां से बिलोंग करती हैं, यूएसए से। नेचर कैसा है तीनों का तीनों का, वार्म, हाँ या ना। रिप्लाई कर दें एक बार जोरों से, बिल्कुल सर। अगर इसके बाद थोड़ी सी बात अगर कंटिन्यू आगे करें तो सिरोक्को, कौन सी, सिरोक्को। सिरोक्को के बाद, सिरोक्को के बाद गिबली, गिबली के बाद खामसीन, खामसीन, है ना। सिरोक्को के बारे में क्या बोला था मैंने, सहारा डेजर्ट, याद आ रहा है, सहारा डेजर्ट। गिबली, गिबली क्या बोला था मैंने, लिबिया। और खामसीन यानी कि इजिप्ट, हाँ या ना। रिप्लाई कर दो एक बार फटाफट, भूल जाओगे वरना नया टॉपिक स्टार्ट करूंगा, समझ में नहीं आया कुछ। हरमटन, हरमटन बताओ जल्दी से। सहारा डेजर्ट से देखने को मिलती है हरमटन, सहारा डेजर्ट, हाँ या ना, क्लियर है। इसके बाद बर्ग, बर्ग, बर्ग कहां पे, साउथ अफ्रीका, याद आ रहा है, बर्ग यानी कि साउथ अफ्रीका, क्लियर है यहाँ तक, रिप्लाई फास्ट, यहाँ तक क्लियर है सभी को। ये सब मैंने कल पढ़ा दी थी, चिनूक, सेंटा आना, ब्लैक रोलर, सिरोक्को, गिबली, खामसीन, हरमटन, बर्ग, ये सब मैं कल पढ़ा चुका हूँ, है ना। तो मैं कह सकता हूँ ये सारी मेरे को, ये सिरोक्को से लेके जो है बर्ग तक, ऑल इन अफ्रीका, ये सब अफ्रीका में, हाँ या ना, ठीक। इसके बारे में हम थोड़ी सी बात आगे बढ़ाए तो ब्रिक फिल्डर, याद आ रही है, ब्रिक फिल्डर। कंट्री का नाम बताओ जल्दी से, कंट्री का नाम बताओ, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। ब्रिक फिल्डर के बाद नॉर्वेस्टर, न्यूजीलैंड, बिल्कुल टिप्स पे मुंह जवानी, नॉर्वेस्टर यानी कि न्यूजीलैंड, याद आ रहा है। योमा, योमा कहां, जापान, योमा कहां, जापान। इसके बाद जल्दी, सिमूम, सिमूम कहां, सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया। और शमाल, इट वाज शमाल, SHAMAL, शमाल, ईरान, इराक, याद आ रहा है, ईरान, इराक, ये थी। चेक कर लो, चेक कर लेंगे, क्लियर है, चेक कर लेंगे जरा सभी रनर्स। हाँ मैं वही कह रहा हूँ, चेक कर लें। ओके, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात। चलिए, ओके ओके ओके, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये हमारी हो चुकी है, ठीक है, ठीक, डन। अब यहाँ देखें, अब एक विंड का नाम लिखे, काराबुरुन, काराबुरुन लिखो। काराबुरुन आपको देखने को मिलेगी चाइना, वार्म विंड ही पढ़ना है अभी, कहाँ देखने को मिलेगी, चाइना, ठीक है। काराबुरुन कहाँ देखने को मिलेगी, चाइना। इसके अलावा फिर एक लिखे लू, लू भी एक वार्म विंड है, इंडिया, ये तो खैर बताने की जरूरत नहीं मुझे, ठीक है, लू भी आपके इंडिया। इसके अलावा फिर फाहीन, स्पेलिंग करना FOEHN, फाहीन, फाहीन, फाहीन आपको देखने को मिलेगी एल्प्स माउंटेन की तरफ, एल्प्स पहाड़, एल्प्स माउंटेन की तरफ। हो गया, चेक करिए जल्दी से, हो गया, हो गया, डन यहां तक। एल्प्स माउंटेन, ठीक है। फाहीन आपको देखने को, एल्प्स माउंटेन, एल्प्स माउंटेन कहां पड़ते हैं, यूरोप में, एल्प्स पहाड़ कहां है, यूरोप में है, ठीक है जी। तो काराबुरान चाइना हो गई, लू इंडिया हो गई, फाहीन एल्प्स पहाड़ों पे देखने को मिलेगी यूरोप में, यूरोप में आपके एल्प्स पहाड़ पड़ना है, ठीक है। इसके बाद ये क्लियर सभी को, पहले बताइए यहां तक क्लियर। इसके अलावा फिर एक लिखेंगे जोंडा, जोंडा, जोंडा आपको देखने को मिलेगी, ये भी पहाड़ों पे देखने को मिलती है। आपने साउथ अमेरिका के अंदर एक पहाड़ सुनेंगे, एंडीज पहाड़, एंडीज माउंटेन, याद होगा मैंने आपको प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ाए थे, साउथ अमेरिका में एंडीज पहाड़, अर्जेंटीना की तरफ, कंट्री लो अर्जेंटीना, अर्जेंटीना, ठीक है। तो ये सब वार्म है, ये दे ऑल आर वार्म, दे ऑल आर वार्म। काराबुरान चाइना, लू इंडिया, फाहीन यूरोप में, एल्प्स पहाड़ की तरफ, जोंडा एंडीज पहाड़ अर्जेंटीना, ठीक है, ठीक है। चेक कर लें एक बार, क्लियर है। तो यहाँ पे आपकी वार्म विंड्स इतनी बहुत है। बाकी अगर आपके पास समय हो तो आप खुद से थोड़ी बहुत वार्म विंड्स एक्स्ट्रा पढ़ सकते हैं, ठीक है, मेरी बात समझे आप लोग, क्लियर। चलिए, हाँ मतलब अगर आपके पास समय हो तो आप थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा खुद से पढ़ सकते हैं। अब सर यहाँ पे एक कंसेप्ट हमें सीखना है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और वो कंसेप्ट हमें क्या सीखना है, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट और तीसरा पॉइंट, यहाँ बिल्कुल ध्यान बिल्कुल यहीं पे रहेगा, ठीक है। हमने एक पढ़ी थी चिनूक, याद होगी कल, चिनूक, चिनूक पढ़ी थी,
बिल्कुल सर, अभी हमने थोड़ी देर पहले एक पढ़ी है फाहीन, जस्ट अभी आज की क्लास में फाहीन, चिनूक पढ़ी, फाहीन पढ़ी और एक पढ़ी जोंडा, जोंडा। अब नोटिस करने वाली बात क्या है कि आपको ये सब चीज ध्यान में रखनी है बिल्कुल। मतलब ये बात तो आप मान लीजिए कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं एक दिन क्लास में जाके 2 दिन छुट्टी मारूंगा, तो ऐसे नहीं हो पाएगा। ज्योग्राफी मतलब मेरी कोई भी क्लास छोड़ना मतलब अपने पैर पे गाड़ी मारने वाली बात है। रिकॉर्डिंग्स के भरोसे मत बैठना, ठीक है, वो उन्हीं के लिए छोड़ दो जो जॉब वाले। कई बार टेक इशू होता है, कई बार रिकॉर्डिंग चलती भी नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसलिए आई एम सजेस्टिंग यू कि प्लीज आप लोग क्लास में रेगुलर रहें। समटाइम ऐसा हो जाता है कि टेक इशू से कुछ रिकॉर्डिंग नहीं चल पाती, तो कोशिश ये कीजिए कि लाइव देखिए। बहुत ही इमरजेंसी जब हो तब आप रिकॉर्डिंग पे निर्भर रहें, ठीक है। तो चिनूक, फाहीन और जोंडा की अगर हम लोग बात करें, तो इन तीनों में कॉमन चीज है कि सर ये तीनों ऐसी विंड्स हैं जो पहाड़ों में हमें देखने को मिल रही है। सर चिनूक की अगर बात करते हैं, तो सर चिनूक रॉकी माउंटेन्स, कल बताया था मैंने, अमेरिका में रॉकी माउंटेन्स की तरफ आपको देखने को मिलेगी। फाहीन अभी हमने क्या पढ़ा था, एल्प्स माउंटेन यूरोप, एल्प्स माउंटेन यूरोप में देखने को मिलेगी। सर जोंडा एंडीज पहाड़ अर्जेंटीना। तो भाई साहब मैच दी कॉलम में एक सवाल बनने के पूरे पूरे चांस है। तो कोई पूछ ले चिनूक किस पहाड़ से सकती रॉकी, फाहीन एल्प्स पहाड़, जोंडा एंडीज माउंटेन। ये नोटिस आपके पास बन जाना चाहिए मिनट से पहले। हो गया क्लियर है? बिल्कुल, मतलब ये तो आप मान लीजिए कि आपके पास ये चीजें हो जानी चाहिए अभी तक। डन है सभी का? पहले बताइए यहाँ तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको? आई होप यहाँ तक आप सभी को समझ में आ रहा होगा, है ना। कल हम मतलब मैप का भी इस्तेमाल कर रहे थे, है ना। तो अभी ऐसा कुछ मैप का खास वो है नहीं, लोकेशन आपको मिलनी पता होनी चाहिए, नेचर आपको पता है। ये सारी की सारी इवेंट्स का नेचर कैसा है, वो हमें कोल्ड है। एक बार ये मुझे बता दो, नेचर कैसा है भैया, नेचर बता दो एक बार। वॉर्म है, ठीक है, पहचान लोगे कौन सी वॉर्म है, ठीक है, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी लास्ट में अगर आप चाहेंगे तो मैं, ठीक है, अगर आप लोग लास्ट में चाहेंगे, स्पेलिंग ये होती है उसकी, उसकी स्पेलिंग ये होती है जो आप कह रहे हैं ना सर, ये होती है स्पेलिंग FOEHN, फाहीन, ठीक है सर। डन, आगे बढ़े। चलिए अब ध्यान दें। तो पहले आप पढ़ लें, उसके बाद मैं एक सलाह दूंगा। जैसे कल मैं आपको मैप में फिल करवा रहा था, तो मैं एक छोटी सी बात बोलूंगा कि आज क्लास के बाद ऐसा होना चाहिए कि आप लोग एक बड़े का मैप लें, पेंसिल से आप या पेन से उसको बना के रखें। आपको बता रहा हूं मैं, लोकेशन ध्यान रखने में हेल्प मिलेगी, ठीक है। अभी ओके सर कर रहे हो, फिर हो जाएगा ओके सर, समझ लो बात, तो इसको समझिए आप। चलिए, तो हम लोग जो है थोड़ी सी बात आगे बढ़ाते हैं कोल्ड विंड्स। तो जितने भी महान लोग यहाँ बैठे हैं अभी, वो हेडिंग ऊपर कोल्ड विंड डाल दें। अब कोई ऐसा राजा बाबू सामने ना आए कि सर वार्म विंड्स खत्म हो गई क्या, खत्म हो गई तभी यहाँ पे हमने हेडिंग क्या डाली है, कोल्ड विंड डाली है ना, ठीक है ना। तो प्लीज यहाँ देखें, कोल्ड विंड सब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग, ध्यान से सुनना मेरी बात को। चलिए, तो कोल्ड विंड में सबसे पहले जो आप लोग यहाँ पे नाम लिखेंगे, सबसे पहले आप नाम लिखेंगे मिस्ट्रल का। पहले हम यूरोप की कुछ पढ़ लेते हैं। मिस्ट्रल लिखो, मिस्ट्रल यूरोप में आपको मिलेगी। सर यूरोप में कहाँ देखने को मिलेगी? सर मुझे फ्रांस में देखने को मिल सकती है। सर फ्रांस के अलावा मुझे स्पेन में भी देखने को मिल सकती है। सर ये ठीक है, ध्यान रखना। ये नहीं कि सर ने तो गलत पढ़ाया था, ठीक, हवा है वो। अब ये नहीं कि बिल्कुल ये संविधान में लिख दीजिए फ्रांस से बेटा बाहर मत जाइए, है ना, वरना मार पड़ेगी, ऐसा नहीं है, हवा है वो। यूज सम कॉमन सेंस, ठीक है। तो फ्रांस स्पेन दोनों में देखने को मिल सकती है, लेकिन पहली प्रायोरिटी आप फ्रांस को देंगे, ठीक है। पहली प्रायोरिटी किसको देंगे आप? फ्रांस, बिकॉज मैंने पहले फ्रांस लिखा है। मतलब अगर ऑप्शन में दोनों रहे तो आप फ्रांस को पहली प्रायोरिटी देंगे, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर। तो मिस्ट्रल हो गई। मिस्ट्रल के बाद आप देखें लेवेंटर, लेवेंटर, लीवेंटर, LEVANT और लिवेंटर, ठीक है। लेवेंटर आपको देखने को मिलेगी स्पेन में। कहाँ देखने को मिलेगी सर? स्पेन में, ठीक है। लिवेंटर स्पेन में। ये सारी यूरोप की पढ़ रहे हैं हम लोग, ये सब यूरोप में, फ्रांस स्पेन सब यूरोप में आता है ना। अब कोई होगा सर यूरोप कहाँ है सर, अगर थोड़ा सा बता देते तो ढंग से बताऊंगा, तुम एक दिन रुक जाओ। ये दिख रहा है, ये है यूरोप, ठीक है, ये दिख गया, ये रहा यूरोप। पहले दिन वर्ल्ड का मैं पढ़ाया था मैंने, मुझे बहुत अच्छे से याद है ना। हाँ वो देखो, है ना। चलिए बहुत ही अच्छी बात है, अब ये देखिए आपने यूरोप। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके। ऑफलाइन अगर तुम पढ़ रहे होते ना बेटा, जो तुम लिख रहे हो कमेंट में, अभी तक तो पता नहीं कितने के तो गाल पे लग चुके होते हैं, ठीक है। और लड़कियों के सामने अपनी बेइज्जती करा रहे होते हैं, और लड़कियां भी कान पकड़े खड़ी होती साइड में। ये मत सोचना कि भेदभाव करता हूं मैं, लड़कियां तो ज्यादा पिटती मेरे हाथों से, जान दो। ये हो गई, मिस्ट्रल हो गई, लेवेंटर हो गई। अब आ जाओ, आपको एक देखने को मिलेगी ग्रिगेल, लिखो ग्रिगेल, ठीक है, GREGALE, ग्रिगेल। थोड़ी राइटिंग मेरी इतनी अच्छी नहीं है, मैं माफी चाहूंगा इस चीज के लिए, बट आपको मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। समझ लो बात, खाना ठंडा है तो खाना पड़ेगा, कोई बात नहीं, गैस नहीं हमारे पास, समझ गए। ग्रिगेल, तो ग्रिगेल में कहाँ देखने को मिलेगी? ग्रीस में देखने को मिलेगी। कहाँ? ग्रीस में, समझ गए। हाँ, अरे ग्रेस नहीं, ग्रीस मैडम, सिया मैडम क्या हो गया आपको? ग्रिगेल कहाँ देखने को मिलेगी? ग्रीस में, हाँ ठीक। उसके बाद आपको एक मिलेगी बोरा, बोरा, बोरा आपको देखने को मिलेगी इटली में। कहाँ देखने को मिलेगी? बंद करो यार, ये फोन वगैरह क्या चल गया, एक सेकंड, कंपनी करनी है, एक सेकंड। हेलो, जी सर बोलिए। सर राइट नाउ आई एम बिजी इन माय लाइव क्लास, आई टॉक टू यू आफ्टर माय क्लास, इट इज पॉसिबल सर? या श्योर, या श्योर, थैंक यू सर, थैंक यू जी। इसको साइड में रख दो यार, ध्यान। चलिए अब हम आगे चलते हैं, देखेंगे यहाँ पे। तो जैसे कि आप देखेंगे, अगर तुम्हारा नाइस रिंगटोन हो गया मनीषा, तो यहाँ पे ध्यान दोगी, है ना, जिस काम के लिए क्लास में आए हो, है ना। चलिए वरना नाइस रिंगटोन करूंगा तुम्हारा। आओ, मिस्ट्रेल फ्रांस, लेवेंटर स्पेन, ग्रिगेल ग्रीस, बोरा इटली। तो ये मिस्ट्रल, लेवेंटर, ग्रिगेल, बोरा, दे ऑल आर कोल्ड विंड्स, ठीक है जी। और ये सारी आपको जो विंड्स यहाँ देखने को मिल रही है, ये सब कहाँ की? सर यूरोप की है, ठीक है। क्लियर हो गया गाइस? हाँ है ना, रिप्लाई कर दें एक बार, ठीक है जी। तो अगर अभी जो है मैं यहाँ पे यूरोप का मैं अगर बोल रहा हूँ कि यहाँ पे यूरोप का मैप है, सर ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अरे एक सेकंड को, सजल क्लास में आया है क्या? सजल इज इन क्लास, सजल क्लास में है, आया होगा। हाँ सजल यार, आज मॉर्निंग के लिए आई एम रियली वेरी सॉरी, तुम्हारा फोन आया और एक्चुअली थोड़ा सा वो पॉलिटिकल कोर्स लॉन्चिंग में था,
तो पॉलिटिक्स, इसलिए मैं थोड़ा सा सजल बिजी था, मैं उसके लिए माफी मांगता हूँ आपसे कि मैं आपको कॉल बैक नहीं कर पाया। बट अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो तो आप मुझे करंट अफेयर्स के बाद कॉल कर सकते हैं, ठीक है? मैंने आपसे प्रॉमिस किया था। एंड मैं बहुत खुश हूँ कि आपने सीडीएस क्वालीफाई किया इस बार वाला, एंड आप उसके बाद भी क्लास में रेगुलर है। इट्स रियली अप्रिशिएटिंग फॉर यू। देखो ऐसे बच्चे तुम्हारी क्लास में पेपर निकालने के बाद भी देर रेगुलर, ठीक है? और यही एटीट्यूड होना चाहिए कि जब तक हमारे हाथ में हमारा ज्वाइनिंग लेटर ना हो तब तक हम लगे रहेंगे, और ये एटीट्यूड बना के भी रखना। सजल मैं तुम्हें सलाह दूंगा एज एजुकेटर, इट्स अ रियली गुड थिंग, है ना? तो मैं आप मुझे करंट क्लास के बात कर सकते हैं, एंड जो आपको मेरी हेल्प चाहिए रिगार्डिंग एसएस भी आप पूछ सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि पॉलिटी का बैच लॉन्च हो चुका है, ठीक है? हाँ, तो अगर आप पॉलिटी के बैच में एनरोल करना जाके कर सकते हैं, वेबसाइट पे शो हो चुका है, मेरी प्रोफाइल पे जाएगा, आपको दिख जाएगा, ठीक है? कंप्लीट कोर्स में अभी भी एक बात आपको बता दूं, उसमें भी कुछ लेसन्स और ऐड होने हैं, मतलब कोर्स लॉन्च हो चुका है, आप जाके एनरोल कर सकते हैं, ठीक है? लेकिन अगर आप ये देखें सर उसमें तो ये टॉपिक नहीं है, वो नहीं है, वो कोर्स में भी और टॉपिक ऐड होने हैं। मैं पहले बता दूं ये बात, वो बैच आपको दिखेगा 17 जून लास्ट डेट, बट वो चलेगा जुलाई तक, मैं पहले बता रहा हूँ आपको, ठीक है? मेरा बर्थडे 18 जुलाई को, बर्थडे के साथ खत्म करेंगे उसे, ठीक है? चलो फिर स्टार्ट करते हैं। चलिए ध्यान दो, आगे बढ़ते हैं। हाँ, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ ध्यान देंगे। तो ये वाला जो एरिया है यूरोप है, ध्यान से देखिएगा, ये यूरोप है हमारा पूरा जो है। तो क्या इसी यूरोप के अंदर अगर हम देखें तो क्या मैं कह सकता हूँ इसी यूरोप के अंदर मुझे मिस्ट्रल देखने को मिलेगी, हाँ या ना? सर मुझे यहीं पे लिवेंटर देखने को मिलेगी सर, लिवेंटर के अलावा सर मुझे यहीं पे ग्रीगेल देखने को मिलेगी सर, ग्रीगेल के अलावा सर मुझे यहीं पे बोरा देखने को मिल जाएगी सर, बोरा, हाँ या ना? ये मैंने यहाँ क्यों लिख दी, ताकि थोड़ा ना आपको, आप इस बात को समझे कि आप इस बात को समझे, ठीक है? सर शो नहीं हो रहा, अच्छा शो नहीं हो रहा, रुक जाओ। वैसे मैं आपको जनरली बताऊं, इसको शो होने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको ऑलरेडी लोकेशन पता है ना? ये तो मैंने सिर्फ लिख दिया है, थोड़ा चश्मा लगाइए मैडम। अच्छा, ओके, चलिए डन है। चलो तो अब हम आगे चलते हैं, तो ये डन होगी आपको। चलो अब ये 4 तो हो गई यूरो की, फिक्स हो गई। अरे कोर्स शो नहीं हो रहा है तो कोई बात, अच्छा कोर्स शो नहीं हो रहा है, कोई नहीं, मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप सीधा लिंक खोलिएगा, सीधा एनरोल, ठीक है? अभी आप यहाँ ध्यान देंगे, मैं लिंक टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक है जी? अब आइए आप, चलो अब ये बात हमारी हो गई, अब आगे चलते हैं। अब एक आप लिखेंगे बहुत ही फेमस कोल्ड विंड आपको देखने को मिलेगी, इसका नाम है ब्लिजर्ड, ब्लिजर्ड, ठीक है? ब्लिजर्ड मूवी, ठीक है? ओके, तो ये आपको कहाँ देखने को मिलेगी? कनाडा। इसको याद करने की ट्रिक बनाता हूँ, अगर आप थोड़ी बहुत इंग्लिश मूवीज देखते हो तो उसमें आपने देखा होगा कि एक एक्टर, मैं नाम भी भूल गया, वो बोलता है कि मैं तुम्हें रोज ब्लिजर्ड के थ्रू दूंगा, लड़की बोलती है मतलब कि मैं तुम्हें जो रोज है वो ब्लिजर्ड की तरह दूंगा, तो वो बोलती है मैं समझ नहीं पाई, आई कांट अंडरस्टैंड कि तुम क्या कहना चाह रहे हो। वो कहता है कि मैं तुम्हें रोज ब्लिजर्ड के माध्यम से दूंगा, मतलब मैं अपने घर के बाहर आऊंगा, ब्लिजर्ड चल रही होगी, मैं ब्लिजर्ड कर दूंगा, लेके आ जाएगी तुम्हारे पास। हिंदी डबिंग पता कैसे करते हैं हमारे इंडियन में? कभी इंग्लिश मूवी की डबिंग देखी है नहीं, कैसी होती है? है ना? तो याद रखना, मतलब ब्लिजर्ड एक विंड है ना, लोकल विंड है, तो एक्टर बोलता है कि मैं इस विंड में अपना फूल रख दूंगा, ये विंड के माध्यम से फूल उड़ता उड़ता तुम्हारे पास आ जाएगा। लड़की बोलती है वाओ, मैं तुमसे ही शादी करूंगी, क्या बात तुमने बोल दी, यू आर सच अ गुड पर्सन, तुम्हारे जैसा ही होना चाहिए लड़का, जो ज्योग्राफी भी आए प्यार में, वाओ। चलो तो ब्लिजर्ड की बात हम लोगों ने कर दी, कनाडा में दिख गई आपको, आई होप समझ में आ गया होगा आपके। चलिए ठीक है ना, ओके। तो ब्लिजर्ड के बाद आपको देखने को मिलेगी एक पेम्पेरो, पेम्पेरो, ठीक है? पेम्पेरो, पेम्पेरो आपको देखने को मिलेगी साउथ अमेरिका में एक देश है जिसका नाम है अर्जेंटीना, अर्जेंटीना, ठीक है? अर्जेंटीना, ठीक है सर। अर्जेंटीना का न्यूज़ में आजकल बिल्कुल क्यों, हमारी सरकार चाहती है कि हम यहाँ से लिथियम ले लें कार की बैटरी के लिए, ध्यान रखना। अभी इंडियन एक्सप्रेस में उसके ऊपर एक आर्टिकल आया था, पेम्पेरो कहाँ मिलेगा? अर्जेंटीना। इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट एक लिखो वीरा सेन, वीरा सेन, वीरा सेन, ठीक है? पुराने किसी राजा का नाम लगता है ये, वीरा सेन, रहे होंगे कोई महान राजा। वीरा सेन लोकल वीर का नाम है भैया यहाँ, है ना? देवसेना, वीरा सेन कुछ ही रहता है, वीरा सेन। तो अगर हम वीरा सेन की बात करें तो वीरा सेन आपको देखने को मिलेगी पेरू में, पेरू में, ठीक है? क्लियर? देन तो दे वाला लोकल विंड्स, कोल्ड विंड्स, ये सब कौन सी हैं? कौन सी भाई? सब कोल्ड विंड्स हैं, ठंडी हवाएं। ब्लीजर्ड कनाडा, पेम्पेरो अर्जेंटीना, वीरा सेन पेरू। अब आप जरा यहाँ देखो ब्लीजर्ड कनाडा, क्या ये वर्ल्ड का मैप है? अगर मैं सही हूँ तो यही कनाडा है, तो यहाँ पे कहीं पे मुझे ब्लीजर्ड देखने को मिलेगी क्या? ब्लीजर्ड, ठीक है? हाँ या ना? यहाँ अर्जेंटीना पड़ता साउथ अमेरिका में, यहाँ मुझे देखने को मिलेगी पेम्पेरो, पेम्पेरो, हाँ या ना? बिल्कुल। यहाँ चिली, यहाँ पड़ता है चिली, यहाँ कौन सी मिलेगी? वीरा सेन, वीरा सेन, हाँ या ना? रिप्लाई कर दें एक बार, डन है? ब्लिजर्ड, वीरा सेन, पेम्पेरो, डन। चलो ओके ओके, हाँ चाबी जरूर, चलो। तो आई होप ये सब आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा सभी को, कोई दिक्कत? ओके। वीरासेन, पेरू, पेरू, वीरासेन पेरू चिली दोनों लिख सकते हो। वीरासेन के आगे आप पेरू भी लिखो और चिली दोनों लिख लो, पहली प्रायोरिटी पेरू को देके दूसरी प्रायोरिटी चिली को देना, ठीक है? क्लियर है भाई? चलो आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए, आगे बढ़े, डन है? ठीक है। अब मैं उम्मीद करता हूं कि इसको आप एक बार इस मैप में बनाने का प्रयास करेंगे, ये जो मैप आपके सामने इस मैप में इसको बनाने का प्रयास कर सकते हैं, हाँ या ना? कर सकते हैं, ठीक है? बिल्कुल। तो चलिए अब आप बताओ इस मैप में मैं बनाऊं पूरा एक बार, या आप लोग ये काम कर सकते हो? बता दो मेरे को, कर लोगे ना? हाँ एक बार मैं वोटिंग करवा लूं,
रेफरेंडम करवा लूँ, है ना? तो मैं रेफरेंडम करवा रहा हूँ। अगर आप चाहते हो कि मैं वार्म विंड कोल्ड विंड एक बार दोबारा से मैप पे बनाऊँ, तो आप कर दो ट्रू पे। अगर आप चाहते हो नहीं सर अब ये काम हम इतने जिम्मेदार हो गए हैं कि हम कर सकते हैं, हम खुद मैप में दोनों विंड एक बार बनाएंगे, तो आप कर दें फॉल्स पे। अगर आप खुद से बनाएंगे तो फॉल्स पे दबाएं, चाहे तो मैं पूरा बना दूँ तो आप ट्रू पे दबाएं। ठीक है, चलिए ठीक है। अभी भी 24% ऐसे हैं जिनको सहारा चाहिए, मतलब ये नहीं कि खुद से करने का प्रयास करें हम एक बार। ठीक है, थोड़ा सा मतलब पर्सनली ये वही वाली बात हो गई, मैं एसएस भी देने जाऊंगा। सर ने मेरे को दिखाया कि ये पीजीटी होता है, यहाँ फट्टा बल्ली उठाते हैं। नहीं सर एक बार आप उठाइए ना हाथ से, लगा भी दो। सर पूरा तुम ही कर दो ना टास्क, मैं खड़ा हूँ चेस्ट नंबर लगा के, कर दो ना सर आप। वही मतलब थोड़ा सा कोशिश तो करें, और क्या। चलो आगे बढ़ते हैं, कोशिश करें एक बार मैप में बनाएंगे सर, मुझे कल मैप दिखाएंगे। चलिए अभी अगर तुम्हें अनअकैडमी का या ऑफलाइन इंस्टीट्यूट होता तो तुम सबको यहीं पर रात को करके तुमसे भी रात को तभी बनवाता, तुम्हारे घर वालों को बोलता ही घर नहीं आएंगे, इनके लिए खाना मत बनाना, ये रात को आएंगे जब ये मैप बना लेंगे। चलो आगे चलो, चलो चलो भाई आगे चले, डन है। तो आपको लोकल विंड्स कोल्ड कौन सी होगी, वार्म कौन सी होगी, सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे चलते हैं, चलिए ध्यान दीजिएगा, ध्यान दो। अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ। सर कल जैसा याद करा, गिरिराज थोड़ी मेहनत कर लो, ठीक है थोड़ी सी मेहनत कर लो। अब ध्यान दो, थोड़ा टाइम बचा लो वरना इसी चीज में रह जाओगे। ठीक है, थोड़े से खुद से मेहनत करो। आई एम नहीं वही, तब आप जो टॉपिक चलेगा वो आपको स्टार्टिंग में समझ में आएगा। एक नई वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं ज्योग्राफी की, ठीक है शुरू करें। चलिए भैया ध्यान दें। तो अब हम लोग जो ज्योग्राफी में न्यू टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं उसमें हम लोग पढ़ेंगे कि भाई क्लाउड्स वगैरह आपके कैसे बन जाते हैं। ठीक है, बारिश जो है आपकी क्यों हो जाती है, ठीक है, क्लाउड्स क्यों बन जाते हैं, बारिश क्यों हो जाती है, ये सब आप जानोगे अब। ठीक है, ये सब चीज़ आप जानने वाले हो। तो इट्स हम्बल रिक्वेस्ट के आराम से बैठे। साइक्लोन वगैरह सब आएगा, साइक्लोन मानसून आएगा, सब आएगा। मानसून पढ़ोगे आप इंडियन ज्योग्राफी में, अभी फिजिकल ज्योग्राफी चल रही है, मानसून आप पढ़ोगे इंडियन ज्योग्राफी में। ठीक है सर, ठीक है सर। चलिए तो अब यहाँ देखें, लास्ट में पढ़ेंगे वर्ल्ड ज्योग्राफी। तो हम लोग अगर स्टार्ट कर रहे हैं, थोड़ा ध्यान दें। तो सबसे पहले अब हमें पढ़ने की रेनफॉल क्यों हो रहा है, बारिश क्यों हो रही है, ये क्लाउड्स वगैरह क्यों बनते हैं, बहुत कुछ अब हम जानेंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा मैं लेवल पे जाऊंगा, सब फील करना चीजों को। साइंस का उपयोग नहीं करूंगा मैं, बट ये है कि थोड़ा सा यहाँ ध्यान देना। अब बातें रोक लो, बातों का काम नहीं है, समझने का काम है ना। तो चलिए, तो लैंडर जैसे कि हम सभी जानते हैं कि एक शब्द हमने बचपन से सुना है, और अगर किसी नहीं सुना तो कोई बात नहीं, आज सुन लेना। इवापोरेशन। इवापोरेशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इवापोरेशन क्या होता है भाई, जब आप लिक्विड को गैस में कन्वर्ट कर देते हो। लिक्विड का गैस में कन्वर्ट हो जाना, आई एम राइट, लिक्विड का गैस में कन्वर्ट हो जाना, लिक्विड का गैस में कन्वर्ट हो जाना, इसी को हम बोलते हैं इवापोरेशन। जैसे कि अभी मुझे पता है कि यार मैंने पानी उबालने को रख दिया गैस पे, है ना, तो क्या होगा, कुछ समय बाद वो पानी पूरा उबल के भाप बन के उड़ जाएगा ना, गैस बन जाएगा, वेपर बन के उड़ जाएगा। तो लिक्विड का गैस में कन्वर्ट होना कहलाता है इवापोरेशन। अब अगली चीज अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो अगला जो हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द यहाँ पे आता है, अरे शिवानी यहाँ पे ध्यान दो, ठीक है प्लीज। अभी मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ मैं सब बताऊंगा, मुझे इरिटेशन हो जाती है पता है, जब टीचर पढ़ा रहा तो पहले उसको सुनिए आप, फिर वही वाली बात बचपन मत दिखाया करो क्लास में। यहाँ देखें, अब हम लोग बात करते हैं कंडेंसेशन की। नाउ व्हाट इज कंडेंसेशन, है ना, ध्यान देते हैं, बात करते हैं व्हाट इज कंडेंसेशन। तो कंडेंसेशन जो है वो बिल्कुल इवापोरेशन का जो है अपोजिट होता है। देखो अभी ना आप लोग इस बात को समझो, मैं या तो अगर 11th या 12th के बच्चों को पढ़ा रहा होता ना तो मुझे लगता भी कि मैच्योरिटी नहीं है, बट तुम लोग यहाँ पे चीज प्रूव कर दे रहे हो कि 21 साल के एज में भी या 20 साल की जो है बंदा मैच्योर नहीं होता है, लड़कियां मैच्योर नहीं होती। तो प्लीज अभी मैं आपको सिखा रहा हूँ, मेरे को ये भाषण देने में टाइम वेस्ट मत कराओ, सीखो पहले तब कमेंट कर लेना, है ना। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इतने मैच्योर हैं। कंडेंसेशन जस्ट इवापोरेशन का अपोजिट होता है, मतलब कि जब आप गैस को लिक्विड में कन्वर्ट कर दो, जब आप गैस को लिक्विड बना दो, अगर गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए तो इसको हम बोलेंगे कंडेंसेशन। ठीक है, तो अगर हम एक बहुत ही जनरल सी बात देखें, ठीक है, अगर हम एक बहुत ही जनरल सी बात देखें तो गैस का लिक्विड में कन्वर्ट होना कहलाता है कंडेंसेशन, और लिक्विड का गैस में कन्वर्ट होना कहलाता है इवापोरेशन। क्या इन दोनों शब्दों में किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, है ना, नहीं होनी चाहिए, बहुत ही बढ़िया। अब अगर आप लोग यहाँ पे इस चीज को देखें, एक बहुत ही जनरल सी बात हम लोग करते हैं, जरा ध्यान से देखना। जैसे कि आप इमेजिन करो कि मैं कहता हूं कि यहाँ पे काफी सारा पानी पड़ा हुआ है, फील कीजिएगा चीजों को ना, ये सब पानी है। देखो ये बात आप मान के चलो, सुनना और यहाँ पे बोर्ड पे नजर आपकी होनी चाहिए, तभी चीजें दिमाग में बैठेंगे, वरना फिर वो डाउट सेशन में सर वो कैसे हुआ था, फिर वही बातें। तो यहाँ जान दो, ये समुद्र है, ये समुद्र है मान लो, ऊपर ये सन आपका निकला हुआ है, दिस इज योर सन, सन जो है वो बाहर निकला हुआ है। अब हमें पता है कि सन की किरणें जो है इस पानी पे पड़ रही है, बिल्कुल सर, पानी जो है, अब ये सन की जो गर्मी है इस पानी पे पड़ रही है। अब क्या हो रहा है कि ये पानी जो है इवापोरेट हो रहा है, ये पानी है, ये पानी जो है इवापोरेट होके जो है ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, पानी जो है इवापोरेट होकर ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है। अब ऊपर जाके यही जो पानी है ये बादलों में जाके बैठ जाएगा। ठीक है, सन की गर्मी पड़ रही है, ये पानी इवापोरेट होकर ऊपर जा रहा है, और यही पानी जो है ये इन क्लाउड्स में जाके बैठ जाएगा, यही पानी जो इन क्लाउड्स में जाके बैठ जाएगा। और कभी ये क्लाउड्स फटेंगे तो भैया वर्षा हो जाएगी, वर्षा हो जाएगी, रेनफॉल हो जाएगा। सर ये तो हमें पता है, ये सब क्या बता रहे हैं आप, मुझे पता है तुम सब बहुत बड़े अधिकारी हो यार, लेकिन क्या करें,
समझाना पड़ेगा, हमारा काम है। ये सब तो हम डेली लाइफ में देखते आ रहे हैं, इसमें क्या नई चीज है, इसमें बहुत बड़ी चीज है, बस ध्यान देने वाली बात है। आप इस बात को समझिए, इस बात को आप समझिए कि जब आपको ये पानी ऊपर ले जाना था, जब ये पानी आपको ऊपर ले जाना था, तो ये पानी पहले गैस बना, गैस बन के ऊपर गया, इवापोरेशन हुआ ना। इवापोरेशन ना होता तो पानी कभी ऊपर जाता ही ना। प्रैक्टिकली सोच के देखिए, ये पानी जो है ऊपर गया गैस बन के, गैस की फॉर्म में पानी ऊपर गया, क्योंकि इसको हीट मिल रही थी, हीट ने इस पानी को गैस बना दिया, गैस बना के पानी ऊपर चले गया। लेकिन ऊपर से जब ये पानी गिरा तो ये गैस बन के नहीं गिरा, सीधा पानी गिर गया। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि जब पानी ऊपर गया तो वो वाटर से गैस बन के ऊपर गया है। ये थोड़ी कि तुम्हें पानी ऊपर जाता हुआ दिखता है। कभी इवापोरेशन होता है तो ऐसा थोड़ी होता है कि पानी जा रहा है ऊपर, देखो भाई पानी, पानी जा रहा है भाई, आ जाओ मिरिंडा बना लूंगा ओके, ऐसा थोड़ी होता पानी जा रहा है ऊपर, पानी गैस बन के ऊपर जा रहा है भाई। लेकिन जब ये पानी बादलों से नीचे गिरता है ना, तो ये बादल है, बादल में पानी, सीधा पानी नीचे गिर जाता है। मतलब क्या मैं इस बात को, अच्छा इस बात पे आप लोग बिलीव करेंगे कि वाटर जो है वो गैस बन के ऊपर जा रहा है, बट ऊपर से वाटर गैस बन के नीचे नहीं आ रहा है, वाटर वाटर के फॉर्म में नीचे आ रहा है। सोचिए कभी आपने बातें, हाँ सोचोगे ना। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब हम लोग यहाँ पे इस बात को समझते हैं थोड़ा सा आगे, अभी बहुत सी चीजें खुलेंगी, तभी मैं कह रहा हूँ सीखने पे ध्यान दो, है ना। अब क्या होगा, कुछ बड़े बड़े वर्ड हमें सीखने पड़ेंगे, ठीक है, कि साइंस की भाषा में नहीं जाएंगे, साइंस में जाएंगे तो आधे बच्चे खून के आंसू रो देंगे यहाँ पे। तो एक शब्द हम फिजिक्स में पढ़ते हैं, लेटेंट हीट, लेटेंट हीट, ठीक है। अब एक दिन मैं क्लास में लेटेंट हीट पढ़ा रहा था, एक लड़का शुरू हो गया, सर क्यूबीसी अपॉन स्क्वायर अपॉन टेंपरेचर फॉल डाउन। मैंने कहा चल यहाँ देख जो हम बता रहे हैं, मतलब उतना चटक बनाना यार जितना लिमिट में हो। हमने पूछा कि सीवीसी क्यू सीवीसी, हमें नहीं पता यार, अपने को नहीं इतना दिमाग में ना आता, हम फौजी लोग हैं यार। लेटेंट हीट क्या होता है, सिंपल हम समझते हैं क्या होता है। देखिए ये पानी है जी सर, ठीक, और सर ये सन निकला हुआ है, हाँ सर ये सन निकला हुआ है, ये पानी है सर, ये सन निकला हुआ है, सूरज निकला हुआ है। हम रोज सुबह से नहा के सूर्य भगवान को प्रणाम नहीं करते हैं, कभी कभी कर देते हैं। ये सन निकला हुआ है, ये पानी, सन से किरणें पड़ रही है पानी पे, सन से इस पानी को हीट मिल रही है, सन से, सूरज से इस पानी को हीट मिल रही है, उस हीट के कारण ये पानी कन्वर्ट हो जा रहा है गैस में। इस प्रोसेस को सर इवापोरेशन बोलते हैं, बिल्कुल, पानी का गैस में कन्वर्ट होना इवापोरेशन, लिक्विड का गैस में तब्दील होना इवापोरेशन। बट जो मैं कह रहा हूं उस बात को समझो, सूरज से इस पानी को हीट मिली है और उस ही हीट के कारण ये पानी गैस में तब्दील हुआ है। ऐसी हीट जो आपका मीडियम चेंज कर दे, एक ऐसी हीट जो आपका मीडियम चेंज कर दे, भाई साहब उसी हीट को आप कहते हो लेटेंट हीट। मतलब एक ऐसी हीट जो लिक्विड से लिक्विड को गैस बना दे। ऑब्वियसली बात है, पहले पानी लिक्विड था, अब ये पानी गैस बन चुका है। तो ऐसी गर्मी, ऐसी हीट जो मीडियम बदल दे, इस लिक्विड को गैस में कन्वर्ट कर दे, एक ऐसी हीट जो मीडियम चेंज कर दे, लिक्विड को गैस बना दे, एक ऐसी हीट को हम बोलते हैं लेटेंट हीट। समझ रहे हो? तो इवापोरेशन में जो हीट का प्रयोग हो रहा है वो लेटेंट हीट का प्रयोग हो रहा है। समझ गए बात? समझ गए बात समझ गए आप लोग मैं क्या कहना चाह रहा हूं? क्लियर? तो क्या आप इस बात को समझेंगे कि इवापोरेशन में क्या चीज हो रही है, लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन इस लिक्विड को गैस में जो गर्मी कन्वर्ट कर रही है उसी गर्मी को हम बोलते हैं लेटेंट हीट। समझ गए? बस अब आगे बढ़ो, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। हाँ अब हम आगे चलते हैं। अब मैं ये उम्मीद रखूंगा आप लोगों से कि आप लोग लेटेंट हीट का मीनिंग जो है ध्यान रखेंगे कि हाँ सर लेटेंट हीट क्या होती है, हम बता देंगे। अब सभी बच्चे यहाँ पे ध्यान से देखें, मैं आगे बढ़ता हूँ, ध्यान देखें, चलिए सुनेंगे सुनेंगे। देखिए अब अगला वर्ड क्या है, एक शब्द आता है यहाँ पे हमारे पास, ह्यूमिडिटी। हाँ सर ये सब कई बार सुनते हैं, पर सर कभी समझ में नहीं आता, मतलब ज्यादा अंग्रेजी हो जाती है सर। कई बार टीचर आते हैं बोलते हैं ह्यूमिडिटी एंड सो ऑन एंड सो ऑन, सर कभी समझ नहीं आया मतलब इसका एक्चुअल मीनिंग होता है क्या है। ये सीखना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये सब नहीं सीखोगे तो फिर आगे मैं ये वर्ड बोलूंगा और तुम्हें दिक्कत हो जाएगी। देखो यार सिंपल सी बात है, अगेन ये वाटर है, ये पानी है, अगेन यहाँ पे आप बना दीजिए सन। यस सर ये सन हो गया हमारा, सर ये हमारा सन हो गया। सर सन से जो हीट आ रही है वो हीट इस पानी को इवापोरेट कर दे रही है, गैस में कन्वर्ट कर दे रही है, उसी हीट को हम बोलते हैं लेटेंट हीट। जो लिक्विड को गैस बनाते हैं वो हीट लेटेंट हीट कहलाती है। हाँ सर तो रेडी है। अब क्या है, जब ये सन की हीट यहां पड़ रही है तो पानी ऊपर जा रहा है, पानी जो है ऊपर जा रहा है, पानी जो ऊपर जा रहा है। अब पानी जो ऊपर जा रहा है वो वेपर्स की फॉर्म में जा रहा है, पानी जो ऊपर जा रहा है वो वेपर्स की फॉर्म में जा रहा है, वेपर्स, वाटर वेपर नाम सभी ने सुना होगा। सूरज की जब गर्मी इस पानी पे पड़ रही है तो पानी ऊपर जा रहा है वेपर्स की फॉर्म में, ठीक है। अब ये पानी ऊपर उड़ गया वेपर्स की फॉर्म में, ठीक है, ऊपर उड़ गया, और ये वेपर जो है ऊपर जो हवा है इस हवा के अंदर जाके कैद हो गए। ध्यान से देखना मेरी बात जो मैं कहना चाह रहा हूं, पानी पे गर्मी पड़ रही है, पानी ऊपर जा रहा है वेपर्स की फॉर्म में, एक तरीके से गैस की फॉर्म में पानी ऊपर जा रहा है। ये वेपर्स ऊपर जो हवा है उस हवा के अंदर जाके बैठ गए। अब सर ह्यूमिडिटी होता क्या है, बहुत ही सिंपल सी लाइन, एक लाइन में समझाने के लिए अगर कहूं, पानी की गैसियस फॉर्म,
पानी जब गैसियस फॉर्म में होता है उसी को आप ह्यूमिडिटी बोलते हो। पानी जब गैसियस फॉर्म में होता है उसी को आप बोलोगे ह्यूमिडिटी। अब ये पानी जो है ऊपर गया वेपर्स की फॉर्म में, एक तरीके से गैस की फॉर्म में ऊपर गया। अब ये वेपर्स एक एयर के अंदर जाके बैठ गए, ऊपर जो हवा है उस एयर में जाके सारे वेपर्स जाके बैठ गए, हवा के अंदर जाके सारे वेपर्स इकट्ठा हो गए, कुछ समय बाद यहाँ पे बादल बन जाएगा, बारिश हो जाएगी। तो पानी की जो गैसेस फॉर्म होती है उसी को आप ह्यूमिडिटी बोलते हो। सर एक बात बता, फिर हम मॉइस्चर किसको बोलते हैं? सर फिर मॉइस्चर किसको बोलते हैं? कुछ नहीं। पानी जब लिक्विड फॉर्म में होता है, पानी जब लिक्विड फॉर्म में होगा उसे आप मॉइस्चर बोलोगे। समझे बात? अब इसको रटने के लिए दो चीजें हैं, ध्यान दो। अगर मैं यहां पे बोलूं, प्लीज यहां पे ध्यान देना, वाटर वेपर, वाटर वेपर यानी कि गैसियस फॉर्म ऑफ लिक्विड, लिक्विड की गैसियस फॉर्म को हम बोलते हैं वाटर वेपर। अगर किसी को वाटर वेपर भी नहीं पता सुन लो, वाटर वेपर यानी कि लिक्विड की गैसियस फॉर्म जब हवा के अंदर जाके इकट्ठी हो जाती है। यहां देखना, परफेक्ट डेफिनेशन बता रहा हूं। लिक्विड की गैसियस फॉर्म मतलब वाटर वेपर, और जब यही लिक्विड की गैसियस फॉर्म या वाटर वेपर हवा के अंदर जाके इकट्ठा हो जाते हैं, इसको आप बोलते हो ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी इट्स अ परफेक्ट डेफिनेशन ऑफ ह्यूमिडिटी। इट मींस कि आप ये मान के चलो कि ये धरती होगी, ये धरती होगी आपकी, यहाँ फर्स्ट क्लास आपने पेड़ उगा रखा है, यहाँ देख लो, फील भी करवा देता हूँ। ये पेड़ आपने उगा रखा, यहाँ पे बहुत लोगों ने जो पानी का कीचड़ इकट्ठा किया हुआ है, ये पानी है, ये पानी है। अब ये पानी जो है ऊपर गया, अब ये पानी ऊपर जा रहा है गैसेस फॉर्म में। गैसेस फॉर्म पानी की जो होती है उसी को हम बोलते हैं वाटर वेपर। अब ये वाटर वेपर जो है ऊपर जाके हवा में इकट्ठा हो गए। अब इस पूरी एयर के अंदर कई सारे वाटर वेपर्स हैं, यहाँ देखिए, यहाँ से देखिए, ये पानी है, पानी है, पानी वेपर्स की फॉर्म में ऊपर गया, पानी गैस की फॉर्म में ऊपर गया, और गैस की फॉर्म में ऊपर जाके हवा में इकट्ठा हो गया। इसी को हम बोलते हैं ह्यूमिडिटी। आया समझ? समझ में आया? सर अगर कोई हमसे कभी पूछे कि सर मॉइस्चर, मॉइस्चर शब्द बेसिकली आप यूज करते हो फॉर लिक्विड। जब पानी अपने लिक्विड फॉर्म में होता है तो आप मॉइस्चर शब्द यूज करोगे, ठीक है? पानी अगर गैस फॉर्म में, अब बस सुन लो दो बात, पानी अगर गैस फॉर्म में है, पानी की अगर गैस फॉर्म है, पानी अगर गैस बन चुका है, पानी अगर अपनी गैस वाली फॉर्म में, ह्यूमिडिटी। पानी अगर लिक्विड फॉर्म में है, आपका मॉइस्चर। पानी अगर गैस वाली फॉर्म में है, ह्यूमिडिटी। अगर पानी लिक्विड फॉर्म में है तो मॉइस्चर। अब बताओ, आया समझ? ठीक है, आगे बढ़े, ध्यान दो, ठीक है? मैं बताता हूं ह्यूमिडिटी की परफेक्ट, चलो तुम्हें फील भी करवा देता हूं, आराम से बैठो। यही रीजन है, यही कारण है, चाहे मेरे बारे में जो फीडबैक लिख देना, यही कारण है कि मुझे समय लगता है, क्योंकि मुझे पता है क्लास में कई सारे बच्चे जिन्हें पहली बार में नहीं समझ में आता, और ये रीजन कि मुझे कई बार चीजें रिपीट करनी पड़ती है। और कुछ लोग इस चीज को लेके जाते हैं, सर तो वॉच मिनट, अरे वॉच मिनट नहीं बोलते इसे, इसे बोलते हैं कि तब तक उसको सिखाना जब तक बच्चे को समझ में ना आ जाए। और रीजन है कि इस क्लास में 800 बच्चे लाइव है, समझ गए बात? बात ये है, मैंने इतनी देर लगाता मैसेज में 5 मिनट बता के निकल चुका था। मैं क्यों तुम्हें ह्यूमिडिटी बता रहा हूँ, ये सब बचपन में सीख के आओ, मेरा क्यों मतलब है, मैं क्यों तुम्हें वाटर वेपर का मीनिंग बता रहा हूँ, क्यों मैं तुम्हें मॉइस्चर बता रहा हूँ? मुझे मालूम है ना यार, वो दर्द मैं सह चुका हूँ अपनी उम्र में, कि वर्ड्स ऐसे होते हैं जो हमें एक्चुअली पता नहीं होते, और टीचर सीधा इन्हें बोल के निकल जाता है। अगर वो काम मैं भी कर जाऊंगा तो हाउ कैन आई एम डिफरेंट फ्रॉम अदर्स? अब यहाँ पे ध्यान से देखें, एक बार तो नेचुरल फील कर लेते हैं, उसके बाद इस बात को अगर आप लोगों ने एक बार सुन लिया तो ये मेरा वादा है कि आपको इनमें से किसी वर्ड में प्रॉब्लम नहीं होगी। बस ध्यान यहाँ पे दीजिए, उसके बाद मैं कमेंट सेक्शन खोलूंगा। ये पेड़ हो गया, ये धरती हो गई। इमेजिन करो कि ऊपर पूरी एयर है, पूरी हवा है, पूरी हवा है। मान लो यहाँ पे जो है ये पानी पड़ा हुआ है, सूरज की किरणें पड़ी, सूरज से इस पानी को लेटेंट हीट मिली, उस लेटेंट हीट ने इस पानी को गैस में कन्वर्ट कर दिया। अब ये पानी, अब ये पानी गैस फॉर्म में ऊपर जा रहा है। जब पानी गैस फॉर्म में ऊपर जाता है तो उसी को हम बोलते हैं वाटर वेपर। पानी का गैस फॉर्म, उसी को आप बोलते हो वाटर वेपर। पहली बात, चल गया पानी ऊपर गैस फॉर्म में। अब पानी गैस फॉर्म में ऊपर जा रहा है, ये पानी गैस फॉर्म में है, ये पानी ऊपर गया और थोड़ा यहां बैठ गया, थोड़ा यहां बैठ गया। अब ये पानी गैस फॉर्म में ऐसे एयर के अंदर जाके बैठ गया। अब ये पानी जो है गैस फॉर्म में ऊपर गया और इस हवा के अंदर जाके बैठ गया है। इस पूरी हवा में पानी जाके बैठ चुका है गैसियस फॉर्म में। पानी जब नीचे से उठा, पानी जब गैस फॉर्म में ऊपर जा रहा है, पानी की गैस फॉर्म को वाटर वेपर बोलते हैं। अब जब ये वाटर वेपर्स ऐसे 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 इस एयर के अंदर जाके बैठ गए, जब ये पानी की गैस फॉर्म इस पूरी हवा के अंदर जाके बैठ गई, तो जितने भी गोले गोले आपको दिख रहे हैं ना, ये जितने भी गोले गोले आपको एयर के अंदर दिख रहे हैं, इन सब गोलों को ही मैं कहता हूं ह्यूमिडिटी। अब अगर आपको एक गोले बहुत ज्यादा दिख रहे हैं इस एयर के अंदर, अगर आपको एक गोले इस हवा के अंदर बहुत ज्यादा दिख रहे हैं, इस एयर के अंदर गोले अगर आपको बहुत ज्यादा दिख रहे हैं, इसका मतलब हवा में ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है। अगर गोले होते बहुत कम, हवा में ह्यूमिडिटी बहुत कम है। नमस्कार, मैं विशाल, आज तक चैनल से, जैसे कि हम देख सकते हैं ऊपर हवा में ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है। उसे ये नहीं पता ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है। ये होता है ह्यूमिडिटी का मतलब।
क्लियर? आगे चलें, अब क्लियर? अब आप मुझे बताओ, अब आप मुझे एक चीज का आंसर देना जरा, एक सिंपल सी बात का आंसर। इस पर्टिकुलर गैस, पानी की गैस फॉर्म को मैंने सिर्फ अकेले को पकड़ लिया, इसको मैं बोलूंगा वाटर वेपर, वाटर वेपर, वाटर वेपर। लेकिन अगर मैं इन सब गोलों को देखूंगा, ये सब पानी की गैस फॉर्म है जो ऊपर इस एयर के अंदर है, इन सब को एक साथ में क्या बोलूंगा? ह्यूमिडिटी। ठीक है, अब क्लियर हो गया? ठीक है, क्लियर हो गया? डन? आगे बढ़ते हैं, ध्यान दो। तो इस पूरी फिगर से क्या मैं ये बात कह सकता हूं? इस पूरी फिगर से क्या मैं, ठीक है, अब एक चीज बताओ, क्या मैं इस पूरी फिगर पे एक चीज बोल सकता हूं? वाटर वेपर प्रेजेंट इन एयर इज कॉल्ड ह्यूमिडिटी। बस ये लो, ये लो भाई, डेफिनेशन भी लिख लो। ये सब वाटर वेपर ही तो है, ये सब क्या है? वाटर वेपर यानी पानी की गैसेस फॉर्म, एयर के अंदर है, इसी को आप क्या बोलोगे? चलो आगे बढ़े। सर मॉइस्चर क्लियर कर दीजिए, ये लो, ये धरती होगी, खुल के बेटा, खुल के, खुल के, कोई टेंशन नहीं लेने का, ओके, कूल, बिल्कुल। ये खेत है, ये खेत है, क्या है? खेत है। बारिश हो गई, मान लो बारिश हो गई, इन खेतों में आप जब इन खेतों को टच करें तो आपको पानी पानी सा फील हो रहा है। बारिश हो गई, आप देख खेत में, आपने घासों को हाथ लगाया, अरे गीली घास है, तो जो गीलापन आपको इन घासों में दिख रहा है उसको बोलते हैं मॉइस्चर। ठीक है सर, ठीक है सर, क्लियर हो गया सर? रिप्लाई कर देंगे बारे में, ठीक, आगे बढ़ो। ठीक है, ओके, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ठीक है, हाँ, चलो अब आगे बात करते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात, इस चीज को इतना कॉन्ट्रोवर्शियल मत बनाओ। पानी अगर लिक्विड फॉर्म में है मॉइस्चर, पानी अगर गैस फॉर्म में है वेपर, और कई सारे वेपर जब एयर में है ह्यूमिडिटी, खत्म। ठीक है, अब आगे बढ़ो। अब इतनी बात हम लोगों ने कर लिया, आगे सुनिए। अब यहाँ पे एक नई चीज आती है, ठीक है, अब यहाँ पर एक नई चीज आती है, उसे हम बोलते हैं ह्यूमिडिटी कैपेसिटी। उसे हम लोग बोलते हैं, हाँ कह सकते हो आप वरुण, कह सकते हो, ठीक है। अब ध्यान दें, ह्यूमिडिटी कैपेसिटी, करें स्टार्ट, करें स्टार्ट। चलिए, अब देखो इतना समय हर वर्ड में अगर मैं लगा दूंगा दिक्कत हो जाएगी, थोड़ा आप इस बात को फील कीजिए, है ना, सिलेबस पूरा कराना है ना। कल को तुम जैसे बच्चे, पता बुरा मत मानिएगा, तो फील होता है कि तुम्हें इतने दिल से पढ़ाता हूँ, रिपीट करके उसके बाद तुम ये फीडबैक देके जाते हो कि सर वॉचमेट के लिए पढ़ाते हैं। अकेले बैठ के सोचने की तुम्हें एक बार भी ऐसा लगा कि मैं वॉचमेट के लिए पढ़ा, मैं तुम्हें, मैं मेरे मन में ये थॉट था कि बस किसी का तुम्हें समझा दूं, ये तुम अकेले बैठ गया, तुम्हें मेरी शक्ल देख के ऐसा लगा कि नहीं मैं तो बस क्लास खींच रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि मुझे पता है ना हर बच्चे का माइंड सेट एक जैसा नहीं होता। ठीक है ना, तो प्लीज इसी को सीखिए आप लोग बस, और थोड़ा कमेंट्स कम कीजिए ताकि हम जल्दी आगे बढ़े। चलिए, तो ह्यूमिडिटी, वाटर वेपर, कंडेंसेशन, इवापोरेशन, मॉइस्चर, सब क्लियर है? ये बेसिक शब्द क्लियर हो गए? बहुत बढ़िया। अब हम बात करते हैं ह्यूमिडिटी कैपेसिटी की। अब हम लोग बात करते हैं ह्यूमिडिटी कैपेसिटी की, देखिए, इसके बारे में। चलो अच्छी बात है, शांत हो जाए। देखो, एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल इसका हम लेते हैं। पहले एग्जांपल बताता हूं तब समझेंगे। चलो ध्यान दो, नहीं अजीब लगता है यार, मतलब ना जब बच्चों के साथ मेहनत करें ना, फिर ऐसी चीजें कुछ बच्चे बोले ना, बड़ा अजीब लगता है। ठीक है, तो इसलिए मैं कुछ बोलता नहीं हूं। और एक बात हमेशा ध्यान रखना, मेरे लिए अकेडमी की रैंक मेरा मैटर नहीं करती है। कल को मैं 100वें नंबर पे रहूंगा, क्या तुम मुझसे पढ़ने नहीं आओगे? तो फिर मुझे जो करना था वो मैंने कर दिया है, मुझे अपनी कंट्री में नाम बनाना था, मैंने बना लिया है। अब मैं इन सब चीजों बहुत आगे जा चुका हूं, नहीं सोचता मैं सब। एक सपना, एक कभी मेरा सपना था कि हाँ मुझे नंबर वन एजुकेटर बनना है, वो सपना मैंने 1 साल पहले ही पूरा कर लिया था। समझो मेरी बात, वो ड्रीम मैं बहुत पहले पूरा कर चुका हूँ। ठीक है, अब मेरी रैंक चली भी जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो इस बात को आप ध्यान रखना, क्लियर? तो ध्यान दें यहाँ पे, तो ये सब चीजें मेरे लिए, मैं इन चीजों बहुत आगे जा चुका हूँ यार, मेरी सोच, मेरा सोचने का लेवल बहुत नेक्स्ट लेवल है। ठीक है, तो चलिए अब आगे ध्यान दें। यहाँ तक हम लोगों ने बात कर ली। ओके, ओके, तो अब क्या है कि एक एग्जांपल से हम समझते हैं। ये मेरा डॉगी है, डॉगी वैसे मुझे बनाना आता नहीं है, बट आप समझ जाओ कि सर के सामने एक डॉगी है। ठीक है, मेरे सामने मेरा डॉगी है, बिकॉज आई लव डॉग्स। अब मेरे डॉगी का नाम टफी था, वैसे वो चल बसा, 2012 में उसकी मौत हो गई, कोई बात नहीं। आज हम टफी को याद करेंगे, आज सर के डॉगी को याद करेंगे। देख, अब जरा कमेंट करोगे, सर ज्योग्राफी में डॉगी टफी कहाँ से ले आए? यही तो है समझाने का तरीका। क्या साइंस यूज करना नहीं समझ में आएगा, तो इसलिए डॉगी से काम चलाना पड़ेगा। हमें मेरा टफी कैसे हो, भौं भौं शुरू हो गया। मैंने बैठ तो जा, कैसा है भाई? मुझे पता है भाई, जब मैं नहीं बोल सकता तो मैं तो भौं भौं ही करूंगा। ओके, मैंने क्या लोगे आप? पार्ले जी लाओ मेरे लिए, हमने लोग पार्ले जी खाओ, पार्ले जी खाओ, और कुछ, और जो है चिकन ले आओ 1 किलो, हमें 1 किलो चिकन, ये लो, और कुछ सर, और कुछ जो है, और मेरे लिए ले आओ मेरे लिए जो है प्रोटीन बार ले आओ। आप जिम जाते हो ना प्रोटीन बार लेके, वो भी लाओ, वो मैं ही खाऊंगा। मैंने कहा अच्छा तुम खाओ। अब मैंने इसको पेडिग्री लाई दी, पेडिग्री। ठीक है, ओके, मैंने कहा अब सब खा लिया मैंने। ठीक है, सब खा गए। अब इसका पेट फुल हो गया यार, इसका पेट अब फुल हो चुका है। ठीक है, अब इसका पेट फुल हो चुका है। अब जब इसका पेट फुल हो गया तो इसको जो है लंबा होकर लेट गया नीचे, कि बस तो आप जाओ क्लास लो अकेडमी पे। मैंने ओके, मैं सुबह उठ के तब वॉक पे जाऊंगा तब कुछ खाऊंगा। मैंने ओके। अब एक जनरल सी बात आप सोच के देखें कि यार इसका भी तो पेट है ना, उसकी तो कैपेसिटी होगी ना। हो गई, फुल हो गई, पेट भर गया। क्या मैं कह सकता हूं कि इसकी कैपेसिटी फुल हो गई? क्या मैं कह सकता हूं इसकी कैपेसिटी फुल हो गई? अब नहीं खा पाएगा ये। लेकिन
कुछ होते हैं ना बिल्कुल जहर लोग, मेरे जैसे, वो कहे, टफी बेटा उठो, ये लो एक प्रोटीन बार, तुम्हें अभी और खाना है लो, ये फिर भौंकेगा, नहीं नहीं मैं नहीं, तुम्हें खाना है। और भाई साहब मैंने इसका मुंह खोल दिया, लट उसके मुंह में सीधा ठूस दिया मैंने, खा उसके बाद हुआ क्या, भाई साहब इसने सब वॉमिट आउट कर दिया यार, जो इसने खाया वो इसने वॉमिट आउट कर दिया, उल्टी कर दिया। क्यों? क्योंकि कुल मिला के इस बात को आप समझें कि भाई साहब हर चीज की एक कैपेसिटी होती है, हाँ ना। अब तुम तो उसे खिला रहे हो, लेकिन भाई उसकी खाने की हिम्मत भी तो होनी चाहिए, है ना। समझ रहे हो बात मेरी? क्लियर? मशीन थोड़ी है कि डालते रहो पिसता रहेगा, भैया जानवर है ना। चलिए अब ये एग्जांपल तो आप अपने ऊपर भी ले सकते हो, है ना, कैपेसिटी होती है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। इतनी बात समझिए आप लोग, क्लियर है? पहले वाली बात समझिए कि हर एक चीज की कैपेसिटी होती है। अब हम लोग एक अपना एग्जांपल लेके चलते हैं। सर आज रात बैठूंगा तूफान कर दूंगा। मैं तूफान कर दोगे? कि हाँ सर तूफान कर दूंगा। मैंने कैसा तूफान कर दोगे? कि सर आज रात भर पढ़ूंगा बैठ के। मैंने कहा बेटा तू रोज 9 बजे सो जाता है, तू कहाँ पढ़ेगा रात 9 बजे? कि सर देखो ये बैठ गया मैं, अभी रात के 10 बज रहे हैं, आपकी क्लास खत्म हो गई करंट अफेयर की, और ये मैंने किताब खोल ली, एम लक्ष्मीकांत। 10 बजे ये बैठा, और भाई साहब 10 बजे बैठा और ये 11 बजे बिल्कुल ऐसे बेड पे मैंने कहा भाई हेलो अरे अभी तो 11 बजे, अभी तो 1 घंटा ही हुआ है। ओहो सर सॉरी, सर कल से पक्का। हमने कहा अच्छा कल आया, फिर बैठा है जोश टाइम, सर आज बिल्कुल लक्ष्मीकांत चीर दूंगा सर, आज सब कर दूंगा, आज ही धमाल मचा दूंगा सर। हमने कहा रुको, एक काम करो। क्या काम करें सर? ये चाय लो, इसमें अदरक है और काली मिर्च है, नींबू, इसे पी जाओ पहले। अभी तक मैं सो जाता था, बट विशाल सर की चाय पीने के बाद मेरी जिंदगी में बदलाव आ गए, और अब मैं जाग सकता हूँ। आज ही आप भी यही चाय पीजिए। इसने चाय पी, और भाई साहब सुबह 5 बजे तक भाई साहब पूरा जो है इसमें लक्ष्मीकांत का फंडामेंटल राइट, वो राइट, ये राइट, तुम्हारा राइट, मेरा राइट, सब पूरा कर दिया। तो इस चीज से हमने ये समझा, इस चीज से हमने क्या समझा पता है? इस चीज से हमने ये समझा कि यार जनरली ये इंसान सो जाता था, लेकिन ये अपनी एनर्जी बढ़ा सकता है। इस इंसान ने चाय पी के अदरक वाली अपनी क्षमता बढ़ा ली लॉन्ग टाइम तक बैठने के लिए, और बैठ पाया। आप भी ट्राई करें। इसने अदरक वाली चाय पी और अब ये लॉन्ग टाइम तक सिट करके बैठ के इसने भी पढ़ाई कर ली। सबसे पहले तो मैंने आपको कैपेसिटी का मीनिंग बता दिया डॉग वाले एग्जांपल से। इस वाले एग्जांपल से हमने क्या सीखा? इस वाले एग्जांपल से हमने ये सीख लिया कि भैया तुम अगर चाहो तो अपनी बैठने की कैपेसिटी बढ़ा सकते हो, आप अपनी बैठने की क्षमता बढ़ा सकते हो। चाय वगैरह कुछ पी लो तो आपकी क्षमता बढ़ जाएगी, थोड़ा आप और एक्स्ट्रा बैठ पाओगे। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि कैपेसिटी बढ़ाई जा सकती है। ठीक है, कैपेसिटी आप बढ़ा सकते हो। ठीक है, चाय पी के आपने अपनी बैठने की कैपेसिटी बढ़ा ली। क्या ये तो एग्जांपल बस समझ में आएगा तुम्हें? क्या एग्जांपल समझ में आया तुम्हें? ठीक है, ठीक है। अब यहां पे देखिए जरा, अब आप जरा यहां पे देखें, अब इस कहानी को समझें। ये एक बादल है, ये एक बादल है, ये एक बादल है, ये एक बादल है। अब यहां पे देखते रहो, और ये जो है ये पूरा वाटर है, ध्यान दीजिए यहां पे। और यहां पर सूरज जो है ऐसा, सूरज दबा के इस पे हीट मार रहा है, हीट मार रहा है। अब ये पानी जो है, ये पानी वेपर बन के ऊपर जाएगा, ये पानी गैस की फॉर्म में ऊपर जाएगा, वेपर बन के ऊपर जाएगा, ये पानी वेपर बन के ऊपर जाएगा। यहाँ पानी पूरे में जो है ऐसा, ठीक है चलेगा। अभी बादल मत बोलो, है तो एयर ही ना, बादल भी क्या है, एयर ही तो है, तो आप यहाँ पे एयर लिखो, सबसे बेस्ट है। ठीक है, अब ये जो है ऐसा, ठीक है। अब मुझे बताओ, ये पानी जो वेपर बन के ऊपर गया, ये पानी जो गैस बन के ऊपर गया, क्या इस हवा के अंदर फुल हो गया मामला? बिल्कुल, बिल्कुल मामला फुल हो गया। क्या इस एयर के अंदर बहुत ज्यादा वाटर वेपर इकट्ठा हो गया? अब इस एयर ने बोला बस भाई शांत, भाई शांत हो गया, हो गया, अब नहीं। हमने कहा रुक, और हमने कहा रुक, और वो रुक जाओ भाई रुक जाओ, हमने कहा रुक और भाई साहब इसका जो मुंह है वो ऐसा हो गया, लाइक ऐसा, एकदम ऐसा हो गया। क्या कर दिया? हमने कहा रुक, और और फुल हो गया। अब मामला जो है फुल हो गया। क्या मैं कह सकता हूं अब इस एयर की कैपेसिटी फुल हो गई है? क्या मैं कह सकता हूं अब इस एयर की कैपेसिटी फुल हो चुकी है? ठीक है, अब इस एयर के अंदर और वाटर वेपर नहीं आ सकते, अब इस एयर के अंदर और वाटर वेपर नहीं आ सकते, हाँ या ना? अब अब सर, सर ध्यान देना, हमने जो शब्द पढ़ना सीखना शुरू किया था सर, वो था ह्यूमिडिटी कैपेसिटी। सर ह्यूमिडिटी कैपेसिटी का मतलब होता है कि एयर की कैपेसिटी, एयर की कैपेसिटी कि वो कितना, कि वो कितना वाटर वेपर होल्ड करके रख सकता है। सर एयर की कैपेसिटी कि वो कितना वाटर वेपर अपने अंदर होल्ड करके रख सकता है, सर ऐसी कैपेसिटी को बोलते हैं ह्यूमिडिटी कैपेसिटी। क्लियर? क्लियर? अब आप खुद देखें, अब आप यहां देखें, अब जरा 1 मिनट के लिए आप बोर्ड पे दोबारा से देखें, दोबारा से बोर्ड पे देखें।
यहां देखें, इस फिगर को देखें, कहां गया वो, ये रहा। यहां देखें सर, एयर की कैपेसिटी कि वो कितना, कि सर वो कितना वाटर वेपर अपने अंदर होल्ड करके रख सकता है। सर एयर की कैपेसिटी कि वो कितना ज्यादा वाटर वेपर अपने अंदर होल्ड करके रख सकती है। एयर की उसी कैपेसिटी को हम ह्यूमिडिटी कैपेसिटी बोलते हैं। और सर इन सब को मैं एक साथ ह्यूमिडिटी तो बोलता हूं, इन सब वाटर वेपर्स को मैं एक साथ ह्यूमिडिटी तो बोलता हूं। कितनी ह्यूमिडिटी एयर के अंदर रह सकती है, कितना वाटर वेपर इस एयर के अंदर रह सकता है, इसी चीज को कहा जाता है ह्यूमिडिटी कैपेसिटी। कुछ नहीं करना, बस एक बार इस लाइन को दोबारा देख लो। एयर की कैपेसिटी कि वो कितना वाटर वेपर अपने अंदर होल्ड करके रख सकती है, एयर की उस कैपेसिटी को कहता हूं ह्यूमिडिटी कैपेसिटी। समझ में आया? यानी क्लियर? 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 अब ठीक है, क्लियर हो गया ना सभी को? अब मेरी बात को ध्यान सुनना, ठीक है, जरा मेरी बात को ध्यान सुनना, जो मैं कहने जा रहा हूं, जो मैं कहने जा रहा हूं। अब ऑब्वियस सी बात है, मेरी बात को ध्यान सुनना। टफी को इतना कुछ खिला दिया तुमने, अब जब टफी की कैपेसिटी फुल हो गई तो टफी वॉमिट कर देगा, उल्टी कर देगा। जब टफी की कैपेसिटी फुल हो गई, इतना कुछ खिला दिया, वॉमिट कर देगा। अरे जब एयर की कैपेसिटी फुल हो जाएगा तो एयर बारिश कर देगा भाई, टफी उल्टी कर देगा, बारिश कर देगा। और वही पानी नीचे आ जाएगा। चलिए अभी आगे चलेंगे, अभी इसको हम और आगे पढ़ेंगे तरीके से, ठीक है। चलिए, तो अब जो है, ठीक है, ठीक है, अब आप लोग समझ गए होंगे कि सर क्यों क्यों जो है सर कुत्ते को, टफी को यहाँ लाए। अब ये ना कि आप कंपेयर करके समझ पा रहे हो, बाकी अभी हम जाएंगे उस चीज पे, कैसे जाएंगे हम बात करेंगे। पहले मुझे बताइए यहाँ तक चीज क्लियर है क्या? ओके, ठीक है, बेहतरीन। अब देखिए, अब इस बात को समझे आप लोग, ध्यान से देखिए। चलिए अब यहाँ देखिए जरा, अब हम लोग जरा एक चीज को समझते हैं कि सर मैं बहुत परेशान हूं, मेरा नाम है मिस्टर एक्स, सर मैं आज रात 10 बजे, एयर की कैपेसिटी है वो, एयर बादल एक ही तो चीज है वरुण, बादल भी तो से बने, बादल पत्थर से थोड़ी बने। ठीक है वरुण, चलो ध्यान दो, चलो कोई नहीं, ठीक है वरुण, अब यहाँ ध्यान दो। मिस्टर एक्स हैं, काफी परेशान है, आज रात 10 बजे बैठूंगा और बिल्कुल पढ़ाई में हद मचा दूंगा। हमने कहा बट वो तभी हो पाएगा जब तुम कुछ सप्लीमेंट लोगे, तुम साथ में कुछ ऐसा लोगे कि तुम बैठ पाओ, कि हाँ वो आपने बताया था कि चाय पीनी पड़ेगी, हमने कहा चाय लो भाई, चलो भाई रामू चाय ला, अदरक नींबू पानी सब डाल दो इसमें, अरे सॉरी नींबू पानी में डालना, चाय कुछ और बन जाएगा, अदरक काली मिर्च डालो, चलो। तो फाइनली हमने कहा चलो भाई चाय ले, भाई साहब बंदे ने चाय पी ली। अब चाय पी के बिल्कुल जोश है, बैठ गया भाई 10 बजे किताबें लेके, भाई साहब बिल्कुल मॉर्निंग तक कोई हिला के दिखा दिया। ठीक है, क्या इसने चाय पी के अपनी कैपेसिटी बढ़ा ली? क्या इस बंदे ने चाय पीकर अपनी कैपेसिटी बढ़ा ली? हाँ सर। लेकिन सर हम तो सर ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं ना सर, जो एयर है सर वो अपनी कैपेसिटी कैसे बढ़ाएगा? देखो मैं आपको बताता हूं, जितना ज्यादा, यहां तो चाय पी के कैपेसिटी बढ़ गई बैठने की, लंबे समय तक बैठ पाओगे, नींद नहीं आएगी। जैसे एक इंसान चाय पीकर अपनी कैपेसिटी बढ़ा लेता है सुबह तक पढ़ने की, जो इंसान कभी 2 घंटे में सो जाता था, उसने चाय पी लिया, उसे नींद नहीं आएगी, सुबह तक बैठ के पढ़ सकता है, उसने इतनी बड़ी कैपेसिटी बना ली चाय पी के। जैसे चाय पी के तुमने अपनी कैपेसिटी को बढ़ा लिया, वैसे कुछ मत करो, तापमान बढ़ा दो, टेम्परेचर इंक्रीज कर दो, ह्यूमिडिटी कैपेसिटी भी इंक्रीज हो जाएगी, ह्यूमिडिटी कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। समझे बात? तो यहाँ पे टेम्परेचर मतलब हो गया चाय, ठीक है, क्लियर? तो आप तापमान बढ़ाओ, आप तापमान बढ़ाओ, ह्यूमिडिटी कैपेसिटी बढ़ जाएगी। सर आप तापमान बढ़ाओ, ह्यूमिडिटी कैपेसिटी बढ़ जाएगी। सर एग्जांपल देने एक बात मैं बताता हूँ। सबसे पहली बात तो इस बात को समझ लो कि ह्यूमिडिटी कैपेसिटी जो है वो तापमान पे डिपेंड करती है, ह्यूमिडिटी कैपेसिटी टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ह्यूमिडिटी कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी, भाई साहब टेम्परेचर घटाओगे तो ह्यूमिडिटी कैपेसिटी भी घट जाएगी। सर इसको हम कैसे फील कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे कि अगर आप देखोगे, हम बात करते हैं समर की, गर्मियों में क्या होता है, इन समर, इन समर, समर में क्या होता है, तापमान बहुत तेज होता है, गर्मियों में टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, ऑब्वियस सी बात है, गर्मियां हैं मतलब तापमान बहुत ज्यादा है, टेम्परेचर बहुत तेज होता है गर्मियों में। अगर समर है तो हमें पता है टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा। अब टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है भाई, इवापोरेशन भी बहुत तेजी से होगा। इवापोरेशन जो है ये बहुत तेजी से होगा, बहुत फास्ट होगा। अब अगर इवापोरेशन फास्ट होगा तो इसका मतलब बहुत तेजी से पानी जो है वो गैस बन रहा होगा। अगर तापमान ज्यादा है तो इवापोरेशन काफी तेज होगा, मतलब तापमान ज्यादा होने की वजह से पानी बहुत जल्दी जो है गैस बन रहा होगा। ठीक है, आपके जो वेपर्स हैं बहुत जल्दी वो ऊपर जा रहे होंगे, बहुत जल्दी जो आपके ऊपर जा रहे होंगे वेपर्स, ठीक है, वेपर्स बहुत जल्दी आपके ऊपर जा रहे होंगे और ऊपर जाके जो इकट्ठा हो जा रहे होंगे एयर के अंदर। तो मैंने क्या चीज देखी ना, कि गर्मियों में तापमान ज्यादा होता है तो इससे इवापोरेशन भी तेज होता है, और अगर इवापोरेशन तेज है तो ऑब्वियसली बात है पानी बहुत जल्दी गैस बन रहा होगा, मतलब वेपर बन रहा होगा, और वेपर बहुत जल्दी ऊपर एयर के अंदर जाके इकट्ठा हो जा रहे होंगे, काम काफी तेजी चल रहा है। लेकिन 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 अगर आप लोग यहाँ पे देखें इन विंटर, अगर आप लोग यहाँ पे बात करेंगे विंटर की, अभी ध्यान से सुनना, एकदम से समझ में नहीं आएगा, ये एक रात का खेल नहीं होता, ठीक है, अभी तो तुम पहली बार पढ़ो, तुम्हें थोड़ा समय लगेगा, बट फिजिकल ज्योग्राफी अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है, ध्यान रखना। इन विंटर, अब विंटर में क्या होगा, तापमान कम होता है, तापमान कम होगा, जब गर्मी ही नहीं निकलेगी, जब गर्मी रो रो के आएगी, जब सूरज ही नहीं निकलेगा, टेम्परेचर बहुत कम होगा, तो इवापोरेशन काफी स्लो होगा। इवापोरेशन अगर स्लो होगा
तो यार पानी जल्दी से गैस नहीं बन पाएगा, पानी जल्दी से वेपर नहीं बन पाएगा। जब पानी जल्दी से वेपर नहीं बन पाएगा, पानी जब जल्दी से वेपर नहीं बन पाएगा, तो यहाँ पे ऊपर जो एयर है, यहाँ पे पानी पहुंच नहीं पाएगा। अब इस एयर में तो पानी नहीं पहुंच पाएगा ना गैस बन के, इस एयर के अंदर तो वाटर वेपर ही नहीं। मतलब क्या, मतलब आपकी ह्यूमिडिटी कैपेसिटी बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि ह्यूमिडिटी तो है ही नहीं ना अंदर, गैस आई नहीं ऊपर, पानी गैस बन के आया नहीं ऊपर। लेकिन यहाँ देखो, जब समर था तो समर में क्या हुआ, तापमान काफी ज्यादा है, इवापोरेशन बहुत तेज हुआ, पानी गैस बन के पूरे में इकट्ठा हो गया, पूरी भीड़ लग गई यहाँ वेपर्स की। अब जितनी ज्यादा यहाँ भीड़ लग गई, मतलब उतनी ज्यादा ह्यूमिडिटी कैपेसिटी है। मैंने क्या कहा था, जितने ज्यादा ये अगर एयर है, यहाँ पे जितने ज्यादा आपको गोले दिखेंगे वेपर्स के, उतनी ज्यादा ह्यूमिडिटी कैपेसिटी है। और अगर मैं बोलूँ कि ये एयर है, यहाँ पे खाली पड़ा है मामला, मतलब ह्यूमिडिटी कैपेसिटी इतनी कम है। तो इस बात को ध्यान में रखना कि जितना ज्यादा तापमान उतनी ज्यादा ह्यूमिडिटी कैपेसिटी, जितना कम तापमान उतनी कम ह्यूमिडिटी कैपेसिटी। अब बताओ, क्लियर है? हाँ, क्लियर, आया समझ? हम्म, वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक मिनट रुकिए सहयोगी साहब, अब यहाँ देखिए, हम भी कुछ अर्ज कर लें। अब आप देखिए साहब, होता क्या है, इमेजिन करिए कि विंटर है, जो आपका डाउट है वो आप, मुझे डाउट देखना भी नहीं है, मैं कहानी बता दूंगा, आप अपने आप समझ जाओगे। विंटर है, हाँ सर, अगर विंटर है तो इट मीन्स टेम्परेचर काफी कम होगा। टेम्परेचर अगर कम होगा तो इवापोरेशन तो बहुत स्लो होगा। इवापोरेशन स्लो मतलब पानी ढंग से गैस बन ही नहीं पाएगा, पानी जल्दी से गैस बन ही नहीं पाएगा, पानी जल्दी से वेपर में कन्वर्ट होगा ही नहीं। जब वेपर ही नहीं बनेंगे तो ऊपर जो एयर है, ऊपर जो हवा है, इसमें वेपर ही नहीं है, इसमें वेपर ही नहीं, मतलब ह्यूमिडिटी कैपेसिटी काफी कम है। अब ये एयर है, ये एयर यार वेपर आ ही नहीं रहे यार, तापमान इतना कम है, वेपर आ ही नहीं रहे नीचे से, पानी वेपर बनकर ऊपर से आ नहीं रहा। अब जब वेपर इस एयर के अंदर है ही नहीं, इसका मतलब ये एयर सूखी हुई एयर है, ये ड्राई एयर है, ये ड्राई एयर है। इस ड्राई एयर को आगे पीछे से मैंने मारी लात, भग देसी की। अब ये ड्राई एयर आगे नहीं दौड़ती हुई, अब जब ये ड्राई एयर मूव करने लगी तो मैं इसे बोल दूंगा ड्राई विंड, सूखी हुई विंड। ये चलती गई, विश्वास ने मुझे लात मार दी, चलती गई चलती गई। आगे एक ओशन पड़ा हुआ था, अरे ओशन, ओए ओशन थोड़ा मॉइस्चर देना यार। इस ओशन से इसने मॉइस्चर ले लिया, अब ये थोड़ी गीली हो गई, जाएगी बादल बनाएगी और बारिश कर देगी। इस तरीके से एक ड्राई विंड बारिश करती है, ओशन से मॉइस्चर लेके, ओशन से पानी लेके। चलिए ठीक है, अब यहाँ ठीक है, अब प्रैक्टिकली सोच के देखो ना, इस बात को आप समझें, ठीक है। मतलब अगर आप लोग यहाँ पे इस चीज को देखें ना, अब आप ब्लेम नहीं कर सकते हैं। जब एटमॉस्फेयर शुरू किया था, रिमेंबर माय वर्ड्स लर्नर्स, मैंने आपको एयर और विंड का मीनिंग भी समझाया है, मैंने आपको एयर विंड के भी मतलब समझाए हैं, मैंने आपको इवापोरेशन के भी मीनिंग सिखाया है क्लास में, जो कि 5th या 6th क्लास का बच्चा पढ़ता है, मैंने वो भी बात बताई है। जब एयर मूव करती है तो क्या बन जाती है, विंड बन जाती है। अब अगर ड्राई एयर मूव कर गई, आप इसे ड्राई विंड बोलोगे। सूखी हुई हवा है, सूखी हुई पानी, पानी पानी कहां से लेगी, ओशन से, ओशन से जो पानी लेगी उसी पानी को हम क्या बोलेंगे, मॉइस्चर। और आगे जाके बादल बन जाएगी हवा, बारिश कर देगी, ठीक है। वो सब पढ़ेंगे यार, अभी पहले बादल पे पहुंच तो जाओ, अभी क्लाउड फॉर्मेशन पढ़ाना, ठीक है। अब अगर हम लोग यहाँ पे एक बात करें, अब अगर हम लोग यहाँ पे एक बात करेंगे, जरा देखेंगे यहाँ पे, अगर हम लोग यहाँ पे एक बात करें भाई, सुनेंगे ध्यान से, तो आप इस बात को कह सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे एक स्टेटमेंट, अब देखो आप एक प्रीलिम्स का या प्रीवियस क्वेश्चन सीडीएस या सीपीएफ का आपके सामने ले आता हूँ। इफ टेम्परेचर इंक्रीजेज देन ह्यूमिडिटी कैपेसिटी फॉल्स, ये पी वाई क्यू है। भाई साहब यकीन मानिए, अगर अभी आपने क्लास ना देखी होती, आप इस स्टेटमेंट को हिला के दिखा दो, और मैं कह रहा हूँ तुम इस स्टेटमेंट का मीनिंग ही बता देना मुझे, वही बहुत बड़ी होती। अब तुमने क्लास देख ली, अब तुम्हें खेल लग रहा होगा, खेल, ये होता फायदा रेगुलर क्लास में आने से। इफ टेम्परेचर इंक्रीजेस, क्या तब ह्यूमिडिटी फॉल्स हो जाती है, फॉल्स मतलब कम, गिर जाती है। तो आप मुझे बताएंगे क्या स्टेटमेंट सही है गलत, पोल में आप लोग आंसर देंगे, पोल आपके सामने, पोल स्टार्टेड, आपको बताना स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। भाई साहब बिल्कुल जोश के साथ, अभी भी कुछ नहीं गलती करूंगी, ठीक है, ठीक है। एक कह रहा गलती से हुआ, कैपेसिटी फॉल्स गलत। यहाँ पे क्या होता, अगर मैं इस फॉल की जगह यहाँ पे रेज कर दूं या इंक्रीज कर दूं, तब ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, तब क्या हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा। हम्म, वो गलत दिया आपने,
क्या बोलने लग दिया? टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ह्यूमिडिटी तो बढ़ेगी ना। हाँ तो स्टेटमेंट फॉल्स है। अच्छा सर आपने ना ट्रू दबा दिया पूल पे, सर चलो जेल, चलो चलो भाई ओए वो मान ले जेल, चलो भाई मान ले जेल, संजय दत्त नहीं था, चलो नहीं सर वो तो यहाँ पे था पुणे वाली जेल में, सबको मान ले जेल मैं मतलब कहते हैं बिल्कुल राजपाल यादव, बिल्कुल जहर रहते हैं क्लास में कुछ। लो करो करो, यही स्टेटमेंट है यही है स्टेटमेंट, रुक जाओ, वही कह रहा हूँ, यही स्टेटमेंट अब आपको पता है ट्रू है फॉल्स होगा, रुक जाओ ऐसे मानेंगे नहीं। लो चलिए आप करिए। आप खुश हो गए, फॉल्स ही तो होगा, ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं, चलो ध्यान, आगे चलें, आगे चलें, चलो अब इतनी बात हो गई। हाँ चलो भाई चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग आगे, ठीक है। तो ऐसे स्टेटमेंट अब आप आराम से कर लोगे, लेकिन क्लास के बाद इसका प्रॉपर रिवीजन होना चाहिए, उसकी बात करेंगे शर्मा जी। हम्म क्या नाम है इनका यार, एक सेकंड, शर्मा साहब, अच्छा मयूर साहब, मयूर साहब उसकी बात करेंगे। रुको यार जरा, यार आराम से बैठो यार, क्लियर, आगे चले, यहाँ का डन हो गया। तो आप लोग इस बात को बताइए कि आप लोग ह्यूमिडिटी, वेपर, कंडेंसेशन, इवापोरेशन और ह्यूमिडिटी कैपेसिटी समझ पाए? प्राची सर ऐसा लग रहा है आप पढ़ाते रहो और हम पढ़ते रहें। अच्छा ओहो क्या ही बात है भाई साहब, आप पढ़ाते रहें और हम पढ़ते रहें मतलब चलिए बहुत अच्छी बात है, चलिए चलो यहाँ तक क्लियर हो गया, डन है। लड़कों को भी ऐसा लगता है, लड़कों को तो खैर बहुत कुछ लग जाता है, लड़कों को तो मैं समझता हूँ, आई नो आई अंडरस्टैंड, या बॉयज आई नो। चलो चलिए आगे बढ़ते चलिए अच्छा एक बात और सुनो, आज करंट अफेयर्स की क्लास 9 बजे है, पता है सभी को? सर इसमें कौन सी नई बात है सर, रोज तो 9 बजे होती है। हाँ कई बार 9:30 भी हो जाती है, मीटिंग मीटिंग हो जाती है, साढ़े 9 भी हो जाती है। तो बात ऐसी है, क्लास 9 बजे ही है, और आज की क्लास में हम काफी ज्यादा चर्चा करेंगे पाकिस्तान के बारे में।